आज हम आसिम लर्निंग लॉन्च का फर्स्ट लेसन जो है वो लेने लगे हैं और इसमें आज हम सीखेंगे साउंड ऑफ ए। अब हम इसकी दो किस्म की साउंड जो है वो हमारे सामने आएगी, उसे हम लर्न करने की कोशिश करते। देखिए, एक हम 3 लेटर्स वाले वर्ड्स लिखते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं और उनमें इसकी साउंड कैसे आएगी। देखिए, ये अल्फाज जो 3 लेटर पर मुश्तमिल हैं, इनमें हमारी साउंड एक ही ऐसे आएगी जैसे हम फोनिक्स में बोलते हैं। जैसे देखिए, फ एट फैट, यहाँ साउंड आई ए। कैसी साउंड आई ए। अगर हम इसे उर्दू में लिखें तो ऐसे हम लिखेंगे ए। इसे हम पढ़ते हैं र एट रैट, ब एट बैट, क ऐप कैप, क एन कैन, म एड मैड। अगर हम इसे उर्दू में लिखें तो कुछ ऐसे है कि ये फे, ये नून और यहाँ जो पहला हरफ है या ए से पहले वाला जो है उसके ऊपर ज़बर। ये एक साउंड है जिसे हमने देखा और इसकी साउंड आई ए। क्या साउंड आई आप सब बताएंगे? ए। और अब अगर ये ऐसे अल्फाज लिखे जाएं जिनके लेटर 4 हों तो फिर साउंड कैसे आएगी वो हम देखते हैं। इसे ही हम दोबारा लिखते हैं, लेकिन यहाँ अगर आप गौर करें तो यहाँ साउंड एक ही ऐसे आई है जैसे हम रवायती अंदाज में ABC पढ़ते हैं तो फर्स्ट लेटर को ए पढ़ते हैं, तो इसकी यहाँ साउंड भी ए आएगी। यहाँ फोनिक्स की तरह की साउंड आई थी ए और यहाँ ए। अब हम देखेंगे फ एट फेट, र एट रेट, ब एट बेट। हमने इसे यहाँ ए कहा, यहाँ ए कहा। ए क्यों कहा? क्योंकि ये 4 लेटर्स वाला वर्ड हुआ। केप, केन, मेड। और ये अगर हम ऐसे उर्दू में लिखें तो ये ऐसे आएगा। यहाँ सॉरी, ये फैट था और यहाँ ये उर्दू में लिखने में वैसे ही है, लेकिन एक फ़र्क है, इसके ऊपर ज़बर है, यहाँ फैट है और यहाँ फेट है, यहाँ ज़बर नहीं है। जैसे ये बज़ाहिर छोटा सा फ़र्क है, लेकिन ये फ़र्क समझ में आए तो छोटा हो जाता है, लेकिन अगर ये समझ में ना आए तो ये सारी ज़िंदगी का मसला बना रहता है। तो आपको यकीनन ये समझने में आसानी हुई होगी और अगर आपको ये पसंद आया है तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि ऐसी और वीडियोस आती रहें और आप बड़ी सादगी से, आसानी से आप इंग्लिश को बेसिक से हाई स्टैंडर्ड तक, एडवांस स्टैंडर्ड तक समझने में आसानी महसूस करें। थैंक यू।